Good afternoon, students. Today we will discuss about the factor theorem. I hope you have remembered the remainder theorem. Now next is factor theorem. If factor theorem ki bhi aapne statement learn karni hai. If p of x is a polynomial of degree n greater than or equal to 1. Ki p x is a polynomial, koi polynomial hai jiski degree 1 bhi ho sakti hai aur ya 1 se greater honi chahiye. And a bhi any real number. A कोई real number है, real number is a combination of both rational as well as irrational number. Then, first part इसके two parts है, first part is, x minus a is a factor of p of x, if p of a is equal to 0. कि x minus a जो, जब हम divide करेंगे, तो x minus a जो है, वो divisor है. वो divisor polynomial का factor कब होता है जब remainder जो है वो 0 के equal आना चाहिए if p of a is equal to 0. Second part इसका बिल्कुल इसका converse है कि if p of a is equal to अगर p of a 0 के equal आपको given है if x minus a is a factor of the polynomial. कि अगर आपको x minus a factor बता रखा है तो p of a 0 होना चाहिए. और अगर p of a 0 के equal बता रखा है तो it means x minus a is a factor of the polynomial. तो कोई भी आप इसके लिए question कर सकते हैं. जैसे आप 8th standard में करते थे long division method से, तो आप जब polynomial को divide करते हैं by any linear polynomial तो remainder जो है वो 0 के equal आता है या 0 के equal नहीं आता है. अगर 0 के equal आता है, then it is a factor of the polynomial. और अगर किसी question में आपको पहले से बता रखा है कि x minus a is a factor of the polynomial, कोई linear polynomial बताया है कि वो factor है polynomial का, तो उसका जो p of a है, उसको आपने starting में ही 0 के equal ले लेना है. Next is exercise 2.4. इससे जब आप question करेंगे तो ज़्यादा clear हो जाएगा. First question है आपका, determine which of the following polynomial has x plus 1 of factor. आपने बताना है कि ये जो 4 parts given है, इसमें से कौन सा polynomial है जिसका x plus 1 जो है वो factor है. तो इसका मतलब क्या है कि factor prove करने के लिए remainder जो है वो 0 के equal आना चाहिए. तो बिल्कुल उसी method से करना है जैसे हमने remainder के लिए निकाला था. तो देखिए, let p सबसे पहले जो polynomial given है उसको substitute करेंगे. Let it be equal to p of x and p of x is equal to x cube plus x square plus x plus 1. इस polynomial में आपने बताना है कि x plus 1 जो है वो factor है. तो let x plus 1 is equal to 0 and x is equal to minus 1. ये value जो है वो substitute करेंगे p of minus 1. और यहां पे आ जाएगा minus 1 cube plus minus 1 square plus minus 1 plus 1, you will get 0. तो अगर इसका answer जो है वो 0 के equal आता है, तो it means x plus 1 is the factor of the polynomial. जैसे last worksheet में हम कर रहे थे कि x value put कर रहे थे, लेकिन remainder जो है, value put करने के बाद answer जो है वो 0 के equal नहीं आ रहा था. तो 0 के equal नहीं आ रहा था, तो वो क्या है, वो आपको remainder given है. और अगर 0 के equal आता है, then it is the factor of the polynomial. Next sum है, इसके 4 parts हैं, तो बाकी first part आपको बता दिया मैंने, second और third part आप खुद करेंगे, और fourth part जो है वो मैं आपको करवा रही हूँ. Fourth part is, p of x is equal to x cube minus x square minus 2 plus root 2 x plus root 2, ये आपको polynomial given है. आपने यही check करना है कि x plus 1 is a factor of the polynomial or not. तो सबसे पहले जो भी polynomial है उसको आपने लिखना है, let p of x is equal to this term, polynomial के equal इसको लिख लेना है, और उसके बाद x plus 1 is equal to 0 and x is equal to minus 1, value put करेंगे p of minus 1, इसमें ये value जो है वो substitute करनी है, minus 1 cube minus minus 1 square minus 2 plus root 2 into minus 1 plus 2, you will get minus 1 cube is minus 1, minus 1 square is plus 1, plus 1 into minus 1 is minus 1, यहाँ पे minus into minus is plus हो जाएगा, और ये same term आ जाएगी 2 plus root 2 और plus root 2. यहाँ पे minus 2 plus 2 ये 0 आ गया, और आपके पास रह जाएगा root 2 plus root 2. और अगर same roots हैं तो हम इनको add कर सकते हैं, बीच में add का sign है, तो दोनों को हम add कर सकते हैं, root 2 plus root 2, you will get 2 root 2.
तो इस केस में जो रिमाइंडर है वो जीरो के इक्वल नहीं आया है, तो इट मींस इट इज नॉट द फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल. इस क्वेश्चन में हमें चेक करना था, डिटरमिन विच ऑफ द फॉलोइंग पॉलिनोमियल हैज x प्लस वन एज अ फैक्टर. तो इसमें ये जो फोर्थ पार्ट है इसमें आंसर जो है आफ्टर सब्सटीट्यूटिंग द वैल्यू यू विल गेट द आंसर 2√2 विच इज नॉट इक्वल टू जीरो, हेंस इट इज नॉट अ फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल. बस करना सेम ही क्वेश्चन है, जैसे रिमाइंडर फाइंड आउट करते थे बिल्कुल वैसे ही करना है, लेकिन इसमें आंसर जो है वो जीरो के इक्वल आना चाहिए. नाउ सेकेंड क्वेश्चन ये देखिए, यूज द फैक्टर मेथड टू डिटरमिन वेदर जी ऑफ एक्स इज अ फैक्टर ऑफ पी ऑफ एक्स इन ईच ऑफ द फॉलोइंग केसेस. सेम क्वेश्चन है, इसमें यह आपको बता रखा है कि फैक्टर थ्योरम को यूज करो, और अगर ना भी बता रखा हो तब भी आपने अब 9th स्टैंडर्ड में जो है वो इसी तरह से करने हैं क्वेश्चन, लॉन्ग डिविजन को अप्लाई नहीं करना है. अब इसमें है कि जी ऑफ एक्स इज अ फैक्टर ऑफ पी ऑफ एक्स. जी ऑफ एक्स का मतलब है कि जी ऑफ एक्स इज द डिवाइजर एंड पी ऑफ एक्स इज द पॉलिनोमियल. तो फर्स्ट पार्ट इज पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू 2x³ प्लस एक्स स्क्वेयर माइनस 2x माइनस 1 एंड जी ऑफ एक्स इज इक्वल टू एक्स प्लस 1. तो देखिए इसमें कैसे करेंगे, पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू जो पॉलिनोमियल है सबसे पहले उसे लिखेंगे पी ऑफ एक्स, एंड इन दिस केस जी ऑफ एक्स इज गिवन. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट जी ऑफ एक्स इज इक्वल टू 0 एंड एक्स प्लस 1 इज इक्वल टू 0 एंड यू विल गेट एक्स इज इक्वल टू माइनस 1. अब ये वैल्यू जो है वो सब्सटीट्यूट करेंगे इन द पॉलिनोमियल दैट इज पी ऑफ एक्स. पी ऑफ माइनस 1 इज इक्वल टू 2 इंटू माइनस 1 क्यूब प्लस माइनस 1 स्क्वेयर माइनस 2 इंटू माइनस 1 माइनस 1, यू विल गेट आंसर 0. तो आपने इसमें भी चेक करना था कि कौन सा कि वेदर जी ऑफ एक्स इज अ फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल पी ऑफ एक्स और नॉट. तो यस, आंसर जो है वो जीरो के इक्वल है, यस इट इज द फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल. इसका अब देखिए, इसके टू वन पार्ट आपको करवा दिया, टू पार्ट्स हो रहे हैं, बिल्कुल सेम मेथड से करना आपने. तो इसको आप खुद ट्राई करेंगे, अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो यू कैन आस्क. नाउ क्वेश्चन नंबर 3, find the value of k if x minus 1 is a factor of p of x in each of the following cases. देखिए इन दोनों क्वेश्चंस में, फर्स्ट टू क्वेश्चंस और ये जो थर्ड क्वेश्चन है, इन दोनों क्वेश्चन में क्या डिफरेंस है, इसमें कोई कांस्टेंट है k, उसकी वैल्यू को फाइंड आउट करना है. इफ x माइनस ए इज अ फैक्टर ऑफ पॉलिनोमियल, ये पहले से बता रखा है कि x माइनस 1 दैट इज द फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल. और आपको पता है कि अगर x माइनस 1 या कोई लीनियर पॉलिनोमियल फैक्टर है तो जब आप आफ्टर सब्सटीट्यूटिंग द वैल्यू इट मस्ट बी इक्वल टू 0. तो देखिए कैसे करेंगे, p ऑफ x इज इक्वल टू एक्स स्क्वेयर प्लस एक्स प्लस k, ये पॉलिनोमियल आपको गिवन है, एंड x माइनस 1 दैट इज द डिवाइजर बिकॉज इट इज द लीनियर पॉलिनोमियल. तो लेट x माइनस 1 इज इक्वल टू 0 एंड x इज इक्वल टू 1. बिल्कुल सेम वैसे ही आपने वैल्यू पुट करनी है, p ऑफ 1 इज इक्वल टू 1 स्क्वेयर प्लस 1 प्लस k. अब इस क्वेश्चन में बता रखा है बिकॉज x माइनस 1 इज द फैक्टर ऑफ p ऑफ x, ये पहले से बताया हुआ है कि इट इज द फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल. इट मींस दिस p ऑफ 1 जो आपने वैल्यू सब्सटीट्यूट की है इट मस्ट बी इक्वल टू 0. सो आपने p ऑफ 1 को 0 के इक्वल कर देना है. जो p ऑफ 1 में वैल्यू पुट की थी 1 स्क्वेयर प्लस 1 प्लस k दैट इज इक्वल टू 0, आफ्टर सॉल्विंग 2 प्लस k इज इक्वल टू 0 एंड यू विल गेट k इज इक्वल टू माइनस 2. तो इस तरह से ये क्वेश्चन करें, क्योंकि इस समय ये आपको पहले से बता रखा था कि इट इज द फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल. तो बस आपने इसमें वैल्यू को सेम उसी तरह से सब्सटीट्यूट करना है, बस p ऑफ 1 को 0 के इक्वल कर देना है. इसका मैं आपको सेकेंड पार्ट करवा रही हूँ. पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू 2x² प्लस के एक्स प्लस रूट 2, बिल्कुल उसी मेथड से करना है और चेक भी यही करना है कि x माइनस 1 दैट इज अ फैक्टर ऑफ दिस पॉलिनोमियल. तो लेट पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू 2x² प्लस के एक्स प्लस रूट 2, लेट x माइनस 1 इज इक्वल टू 0, x इज इक्वल टू 1. सब्सटीट्यूट दिस वैल्यू x इज इक्वल टू 1 इन द पॉलिनोमियल, यू विल गेट पी ऑफ 1 इज इक्वल टू 2 इंटू 1 स्क्वेयर प्लस के इंटू 1 प्लस रूट 2. और बिकॉज x माइनस 1 इज अ फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल p ऑफ x, यू विल गेट p ऑफ 1 इज इक्वल टू 0. अब इसमें भी फैक्टर बता रखा है तो आपने इक्वल टू 0 करना है. p ऑफ 1 इज इक्वल टू 0, यू विल गेट 2 इंटू 1 स्क्वेयर प्लस के इंटू 1 प्लस रूट 2 इज इक्वल टू 0, 2 प्लस के प्लस रूट 2 इज इक्वल टू 0, यू विल गेट k इज इक्वल टू माइनस 2 माइनस रूट 2.
और इसमें अब माइनस का साइन जो है वो कॉमन ले लेंगे, तो यू विल गेट माइनस रूट माइनस कॉमन लेके 2 + √2 इज द आंसर। इन दोनों क्वेश्चंस का डिफरेंस देख लेना है, क्योंकि फैक्टर थ्योरम में दो चीजें जो आपने ध्यान में रखनी है कि फैक्टर थ्योरम में x माइनस a अगर फैक्टर आपको पहले से गिवन है तो p ऑफ a इज इक्वल टू जीरो, जो हमने थर्ड क्वेश्चन में किया, और p ऑफ a इज इक्वल टू जीरो इफ x माइनस a इज ए फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल। इन बातों का ध्यान रखना है, और ये थ्री क्वेश्चंस जो हैं वो आपने ट्राई कर लेने हैं, फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन हम कल करेंगे। थैंक यू।